तो आप लोगों को पता ही है कि ये वीडियो आप लोगों के लिए क्यों बना रहा हूँ मैंने इस टॉपिक पे काफ़ी सारी वीडियो डाल दी है। क्या मेरे कपड़े देख रहे हो आप? कोई बात नहीं यार, मैंने कल भी इसी कपड़े में वीडियो बनाया था, आज भी यही। और ये अंदर वाला देख रहे हो, अंदर वाला ये तो मैंने 3 दिन से चेंज ना किया है। और इससे पहले मैं जहाँ था वहाँ से ट्रेनिंग आया हूँ, अब तक मैंने नहाया नहीं है, तो सोच सकते हैं मेरी गरीबी का अंदाजा। तो गाइस देखिए, ये फ़नी वीडियो है, तो फ़नी चीज़ें मैं थोड़ा सा बोल रहा हूँ आप लोगों को लिए, ताकि समझ में आ जाए अच्छा से। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि आप लोग जानना चाहते हो कि वीडियो के लास्ट में या फिर वीडियो के पीछे बैकग्राउंड म्यूज़िक साउंड चलता रहता है, जैसे कि सॉरी, तो जैसे कि और भी साउंड है, ये कौन है, उसके बाद फिर हंसने लग जाते हैं, ये कौन है, उसके बाद हंसी का साउंड आता है। तो इस प्रकार की और भी बहुत सारे लाफिंग साउंड हैं यहाँ पे। और फिर म्यूज़िक जो आते हैं, फ़नी म्यूज़िक साउंड इफ़ेक्ट आते हैं, वो भी वीडियो के लास्ट में पीछे और आपको बैकग्राउंड म्यूज़िक के तरह आपको सुनने को मिलता होगा, जिससे क्या होता है कि वीडियो में एक जान आ जाती है और वीडियो अच्छा लगता है लोगों को देखने में। अगर मैं सिंपल सा ऐसे बोलता रहूँगा, अगर कोई भी कॉमेडी वाली चीज़ अगर सिंपल मैं बोल के निकाल दूँगा, तो ना हंसी आएगी ना लोग हंसेंगे उससे, ठीक है। तो इसलिए हंसने वाला साउंड डालना ज़रूरी है। उससे क्या होता है कि वो साउंड और लोगों को हंसा देता है, तो वीडियो में जान आ जाती है, और जिससे क्या होता है वीडियो रैंक करती है। तो ये देखिए, अब तो टिकटॉक का ज़माना ख़त्म हो गया, टिकटॉक तो बैन हो गया, ज़माना ही क्या बैन हो गया वो, और अब रील्स आ गया। रील्स पे लोग डाल रहे हैं और यूट्यूब पे डाल रहे हैं, ठीक है। वीडियो अब रील्स पे है और यूट्यूब शॉर्ट है, तो आप दोनों के लिए बना सकते हैं। उसके लिए मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको बनाना है। साउंड कहाँ से लाते हैं लोग, सबसे बड़ा यही प्रॉब्लम है। और हाँ, जो इसमें पूछते हैं ना साउंड कहाँ से लाते हैं, मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ कि साउंड कहाँ से लाते हैं, लेकिन आप लोग जो ये मैं बोलता हूँ ना अभी, जो आप क्या सोचते हो कि इसको स्किप करके डायरेक्ट एकदम काइन मास्टर पे घुसना है और वहाँ से बताना है, तो वहाँ पे से कैसे समझोगे आप? पूरा का पूरा मैं आपको शुरू से बताता हूँ ना कि साउंड कहाँ से लाना है। अब मैं एक ही वीडियो में साउंड कहाँ से लाना है, साउंड कैसे लाना है ये बता दूँ और फिर एडिट करना बता दूँ, तो वीडियो लंबी हो जाएगी। तो जहाँ पर आप मेरी वीडियो को ऐसी की तैसी कर दोगे, स्किप कर करके देखोगे, तो उससे क्या हुआ कि नुकसान हो जाएगा, ठीक है। आपको भी समझ में नहीं आएगा और जो मैंने बताया मेरा भी मेहनत बेकार कर दोगे। तो इससे बढ़िया होगा कि छोटी वीडियो देखो, समझो और सही से, और उसके बाद उसको पूरा सही देखो। 10 मिनट की वीडियो ज़्यादा बनेगी, उससे ज़्यादा थोड़ी बनेगी यार, तो 10 मिनट तो आप लोग दे ही सकते हो। तो मैं आपको ये बता देता हूँ साउंड कहाँ से लाते हैं। उसके लिए मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाला है, उस वीडियो में जाके देखना साउंड कहाँ से लाता हूँ, ठीक है। आपको करना कुछ नहीं है, इस वीडियो में भी बता देता हूँ। विडमेट एप्लीकेशन का नाम है, वहाँ से आपको जाके वहाँ पे जो काम करना है वो कर देना। देखिए, मैं सारा कुछ एक ही वीडियो में नहीं बता सकता, इससे होता है क्या कि कॉपीराइट आएगा ना, मेरे यूट्यूब ने मेरी वीडियो डिलीट की ना, तो फिर मेरे को प्रॉब्लम आ जाएगी। तो थोड़ा बचाव करना पड़ता है यूट्यूब के साइड से। यूट्यूब नहीं चाहता कि उसके प्लेटफॉर्म से कहीं और भी कोई बंदा जाए और वहाँ से कुछ भी उसका करे, उसी के चीज़ को, ठीक है, डाउनलोड करे, कुछ भी करे, ऐसा कुछ तो वो नहीं चाहता ऐसा। तो इसलिए मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है, वहाँ पर भी थोड़ा बहुत आपको बताया गया होगा कैसे कैसे करना है, कैसे नहीं करना है। तो जाके ज़रूर देखिएगा इस वीडियो को देखने के बाद, तो आप लोगों को पता चल गया कि साउंड कैसे लाना है। और उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ कि एडिट कैसे करना है, वीडियो को आपको लगाना कैसे, फ़नी वीडियो आपको बनाना कैसे। तो जो भी आप फ़नी वीडियो शूट करना चाहते हैं शूट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी यहाँ तक में जितना भी फ़नी चीज़ें बोली है, कुछ ना कुछ आपको आवाज़ सुनाई दिया होगा, ठीक है। तो वही मैं आपको बताऊँगा कि आप अपने वीडियो में कैसे लगा सकते हो फ़नी साउंड इफ़ेक्ट और म्यूज़िक और भी वगैरह वगैरह, ठीक है, जो भी आपको लगाना हो, जिससे क्या हो कि आपकी वीडियो में एक जान आ जाएगी और वीडियो आपकी रैंक ज़रूर करेगी। बस कंटिन्यूसली आपको वीडियो डालना है। तो इसके लिए मैं लेके चलता हूँ आपको अपने काइन मास्टर पे, और वहाँ पे आपको बताता हूँ कि कैसे कैसे आपको क्या क्या करना है। तो देखिए, सबसे पहले आपको काइन मास्टर पे जाना होता है। जो आप लोगों को सबसे पहले पता है कि वीडियो एडिटिंग करने के लिए काइन मास्टर एक अच्छा एप्लीकेशन है। तो आप लोगों को क्या है कि वाटर मार्क वाला काइन मास्टर मिलता है, तो मैं विदाउट वाटर मार्क वाला काइन मास्टर आपको इंस्टाग्राम पे आपको भेज दूंगा। आप वहाँ पे मैसेज ज़रूर कीजिएगा, मैंने काफ़ी लोगों को भेज चुका हूँ, तो वहाँ पे आप लोग भी मैसेज कीजिएगा, मैं आपको भी काइन मास्टर का लिंक वहाँ से भेज दूँगा। आप विदाउट वाटर मार्क काइन मास्टर डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलते हैं काइन मास्टर पे। काइन मास्टर पे जाने के बाद आपको देखिए, काइन मास्टर जैसे आप ओपन कीजिएगा, आपके पास बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, ठीक है। काइन मास्टर जैसे ओपन कीजिएगा, आपका यहाँ पे होम वाला ऑप्शन रहेगा, कुछ इस प्रकार का सिंबल दिखेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको देखिए नीचे 3rd नंबर पे क्रिएट का ऑप्शन आएगा, क्रिएट पे क्लिक कीजिएगा। न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन आएगा, न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कीजिएगा। फ़नी साउंड बनाना चाहते हैं यूट्यूब के लिए, इंस्टाग्राम के लिए और स्टोरी के लिए, तो आप 9:16 पे क्लिक कीजिएगा, जिसको 9:16 कहते हैं हिंदी में। तो यहाँ पर आपको 9:16 पे क्लिक करना है, क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ से आपको कोई भी वीडियो एक सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं मान लेता हूँ छोटा मोटा कुछ भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। बहुत सारे ऐसी वीडियो है जो
आपको मैं बताने के लिए सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो यहाँ से मैं अपनी ही वीडियो यहाँ से एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, जो इसमें से कुछ है, जो मैंने कुछ ब्लूपर बनाया है, जो छोटी मोटी चीज़ें हैं जिसको मैं हंस रहा हूँ, ठीक है, कुछ वगैरह वगैरह। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ से मैं आपको मतलब कुछ ऐसे ही आलतू फालतू चीज़ है ये, मतलब जो आप लोगों को समझाने के लिए बता रहा हूँ कि कैसे आप फ़नी साउंड, आलतू फालतू नहीं, फ़नी ही है, आपको अच्छा लगेगा देखने में, लेकिन मेरे लिए तो अभी वीडियो में ये काम का नहीं है। तो अभी आपको बना रहा हूँ तो ये भी आपके मतलब वीडियो का ही काम का है। तो चलता है, स्टार्ट करते हैं इसको। देखिए तो देखिए कुछ हंसी भी मेरी फ़नी जैसी है और मैं एक्टिंग भी ऐसा कर रहा हूँ जैसे ओवर एक्टिंग हो गया, ठीक है। तो ये सब मैं वीडियो में मतलब जैसे कि मेन वीडियो रहता तो इसमें नहीं डालता, लेकिन आप लोगों को बताने के लिए कुछ इस तरह का करना पड़ रहा है मुझे, और जो इसको मैं बना रहा हूँ। तो यहाँ पे से देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर। कहा लगा था आपको हम नहीं लौटेंगे, जलात जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो देखिए वीडियो बनाते वक्त कुछ ऐसी प्रकार की गलतियां हो जाती हैं जिसको हमें वीडियो में नहीं डाला जाता है, तो उसको जैसे कि हर एक कई बार रीटेक लेना पड़ता है, तो वही चीज़ यहाँ पे है। तो अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे साउंड कैसे लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको जाना है और कहीं जहाँ पे भी आपको साउंड लगाना है, मान लीजिए मैं यहाँ पे लगाना चाहता हूँ, ठीक है, यहाँ पे। तो आपको करना क्या है कि आपको ये लाल वाला जो दिख रहा है इसको वहीं पर रखना और यहाँ म्यूज़िक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। म्यूज़िक वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जहाँ पे भी आपका सॉन्ग है, जहाँ पे भी आपने डाउनलोड किया है, वहाँ पे जाना है और आपको यहाँ पे से वो वाला आपको सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपका साउंड है। तो मैं यहाँ से साउंड ढूँढ लेता हूँ कहाँ पर मेरा है, मैंने डाउनलोड किया है, ये देखिए मिल गया मुझको। अब मैं इस साउंड को यहाँ पर डाल देता हूँ। देखिए इस साउंड को मैं आपको बजा के दिखाता हूँ पहले। तो देखिए आप इसी प्रकार का कुछ साउंड है और आपको इसमें 2-3 साउंड और मिलेंगे, ये एक ही साउंड नहीं, इसमें 2-3 साउंड है, ठीक है। 20 सेकंड की वीडियो है तो इसमें 2-3 साउंड है, और इसको आपको नीचे इसमें डालने के लिए वीडियो डालने में प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। प्लस वाले ऑप्शन पे जैसे कि लीजिएगा ये नीचे आ जाएगा। अब यहाँ पे से देखिए कुछ इस प्रकार का वीडियो ये बन गया है, आप इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिए। तो कहा लगा था आपको हम नहीं लौटेंगे, जलात जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो देखिएगा इस प्रकार ये कौन है, और उसके बाद फनी साउंड इफेक्ट। तो ये सब जो साउंड आप कहाँ से लाएंगे इसके लिए मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, आप उस वीडियो को जाकर देखिए और डाउनलोड कीजिए फटाफट, ठीक है। और जैसे आपका ये वीडियो शूट हो जाए, डन हो जाए, आपको करना क्या है, यहाँ पे से आपको यहाँ देखिए सबसे ऊपर एरो का निशान है, एरो के निशान पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे से आपको हाई क्वालिटी में आपको डाउनलोड कर लेना है और यहाँ से सेव वीडियो एज कीजिएगा, ये सेव हो जाएगा। मैं सेव नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको बता दिया हूँ। तो इसी प्रकार आप अपना वीडियो एडिट कर सकते हैं और इंस्टाग्राम फनी साउंड जहाँ पे भी डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। म्यूज़िक व्यूजिक जो भी लगाना है लगा सकते हैं। तो गाइस समझ गए होंगे आप लोग कि कैसे आपको करना है, जो जो मैंने बताया बस उसी को फॉलो करते जाइएगा, ठीक है। मैं सीख सकता हूँ, आप लोग भी सीख सकते हैं, बस थोड़ा सा माइंड का खेल है और कुछ नहीं करना। बस एक चीज़ देखिए, आप गाना एडिट करना चाहते हैं, कुछ भी एडिट करना चाहते हैं, म्यूज़िक निकालना चाहते हैं, म्यूज़िक निकालने वाली भी वीडियो मैंने मेरे चैनल पर काफ़ी सारी पड़ी है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। तो जो भी आपको चाहिए आप वो देख सकते हैं, मेरे चैनल पर आपको सभी चीज़ की वीडियो मिल जाएगी, फनी साउंड, म्यूज़िक है। अब उसको क्या करना है, आपको उसको लगाना है और अपना वीडियो बनाना है, यूट्यूब पर अपलोड करना है, इंस्टाग्राम पे अपलोड करना, जहाँ अपलोड करना है वहाँ अपलोड करो, नहीं अपलोड करना मत अपलोड करो, व्हाट्सएप पे अपलोड करना, व्हाट्सएप पे स्टोरी डालना, स्टोरी डालो, जैसी आपकी मर्जी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो बस आप लोगों से एक ही गुजारिश है कि अगर वीडियो अच्छी लगी हो सच में तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो मिलते हैं नए किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।